ये देखिए दोस्तों, पुराना कैपेसिटर है, ये निकाल दिया हमने। 45 एम्पेयर का है ये। ठीक है दोस्तों, ये पुराना हो चुका था, इसको निकाल दिया है हम लोग। अब ये नया है। देखिए दोस्तों, नया है। नया कैपेसिटर हम लोग रिप्लेस कर देगा इसमें, तो थोड़ा अच्छा चलेगा। ये देखिए, इसमें कैसे वायर लगाना, जैसे निकाला है वायर वैसे ही वापस लगा देना है। अगर रनिंग स्टार्टिंग चेंज हो गया तो फिर कंप्रेसर को प्रॉब्लम करेगा। ये दोस्तों, ये देखिए हमने कैसे लगाया था, कैसे निकाला था वैसे ही लगा दिया है। ये बात ध्यान रखने का एकदम।